फिल्मों के ऐसे झूठ जिन्हें भैया आज तक हम सच मानते आए हैं। पहला, हमें जो फिल्मों में घोड़े की चलने की आवाज सुनाई जाती है वो असल में फेक है। दरअसल उस साउंड को बनाने के लिए नारियल के 2 टुकड़ों को लेकर जमीन पर इस तरह आहिस्ते आहिस्ते मारा जाता है। नेक्स्ट, हमें जो बारिश की गिरने की आवाज सुनाई देती है वो भी फेक है। उस साउंड को बनाने के लिए छतरी के ऊपर चावलों को कुछ इस तरीके से गिराया जाता है। नेक्स्ट, एक्टर जो विलन को मुक्का मारते हैं, ओ भाई वो भी फेक है। उस साउंड को बनाने के लिए गोश्त के टुकड़े पर कुछ इस तरीके से मुक्का मारते हैं। ओ भाई, अब तो लग रहा है कि सारे मूवी ही फेक हैं।